हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू चैनल जिसका नाम है पॉपकॉर्न रिएक्शंस। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो गाइस, आज हमारे सामने एक वीडियो है। टाइटल और थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा, फिर भी आपको बता दें, चेन्नई सिटी कैपिटल ऑफ तमिलनाडु। यस। तो देखने देखने पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। मस्ट बिल्कुल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये है चेन्नई, जो कि दक्षिण भारतीय राज्य तमिलनाडु की राजधानी है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर है तथा चेन्नई को ही मद्रास के नाम से भी जाना जाता है। ये भारत के दक्षिणी तट पर स्थित एक प्रमुख नगर है जो कि वर्तमान समय में काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है। चेन्नई हमारे देश के कुछ जीवंत और बहुसांस्कृतिक शहरों में से एक है, जो अपने इतिहास, संस्कृति, कला और साहित्य के लिए प्रसिद्ध है। वैसे तो ये पूरा नगर तमिल संस्कृति पर आधारित है, परंतु यहाँ विभिन्न धर्मों और संस्कृतियों के लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। चेन्नई को डेट्रॉइट ऑफ इंडिया जैसे नामों से भी जाना जाता है, जिसका मुख्य कारण है कि यहाँ पर बड़े बड़े व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां मौजूद हैं, जो एक महत्वपूर्ण ऑटोमोबाइल हब बनाने का काम करते हैं। समुद्र तट से नजदीकी और यहाँ के बेहतरीन रोड नेटवर्क के कारण बड़े पैमाने पर विदेशी कंपनियां इस शहर में आकर्षित होती हैं। वहीं दोस्तों, आप में से बहुत कम ही लोगों को पता होगा कि वर्ल्ड बैंक का मेन ऑफिस चेन्नई में मौजूद है, जो कि वर्ल्ड बैंक चेन्नई ऑफिस के नाम से जाना जाता है। वही चेन्नई साउथ इंडियन फूड लवर्स के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है, क्योंकि यही वो शहर है जिसकी सड़कों पे आपको पूरे दक्षिण भारत का जायका देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप गर्मा गर्म इडली, सांबर और तवे पर सिकते डोसा का स्वाद ले सकते हैं। और आइए अब जरा हम चेन्नई शहर के न्यूमेरिकल डेटा की बात कर लेते हैं। तो चेन्नई शहर तकरीबन 426 स्क्वायर किलोमीटर के विशाल भूभाग पर फैला है। समुद्र तल से इस शहर की ऊंचाई 6.7 मीटर है और ये बंगाल की खाड़ी में कोरोमंडल तट पर स्थित है। साल 2011 में किए गए जनगणना के आधार पर शहर की कुल आबादी लगभग 4.6 मिलियन लोगों की है, जिसमें से लगभग 90% लोग पढ़े लिखे वर्ग से ताल्लुक रखते हैं। वही चेन्नई शहर में आपको औरत मर्द का सेक्स रेशो ऑलमोस्ट इक्वल है, जिसमें यहाँ प्रति 1000 पुरुषों पर 990 महिलाएं पाई जाती हैं। यदि हम यहाँ की आबादी को धार्मिक रूप से देखें तो यहाँ की कुल आबादी में 80.73% हिंदू, 9.45% मुस्लिम और लगभग 7.72% क्रिश्चियन लोग यहाँ रहते हैं। यदि आपको सड़क पर चलते हुए ज्यादातर TN01 या TN02 नंबर प्लेट वाली गाड़ियाँ दिख जाएं, तो समझ जाइए कि आप तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में प्रवेश कर चुके हैं। वहीं यदि हम चेन्नई के ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को देखें तो ये एक बेहतरीन शहर है, जो सड़क, रेलवे, हवाई मार्ग और सी पोर्ट के द्वारा पूरी दुनिया से वेल कनेक्टेड है। वही चेन्नई शहर का मुख्य रेलवे स्टेशन चेन्नई सेंट्रल के नाम से जाना जाता है। ये चेन्नई हावड़ा मेन लाइन पर स्थित दक्षिण भारत का सबसे व्यस्त रेलवे जंक्शन है। यहाँ से रोजाना भारत के कई महानगरों तक सीधी ट्रेनें चलती हैं। अथवा चेन्नई में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, जो कि शहर के सिटी सेंटर से तकरीबन 20 किलोमीटर के शॉर्ट डिस्टेंस पर मौजूद है। और आइए अब जरा हम जान लेते हैं चेन्नई के सुनहरे इतिहास और यहाँ के कुछ लोकप्रिय पर्यटन स्थलों के बारे में। तो चेन्नई नाम का पहला आधिकारिक उपयोग 8 अगस्त 1639 को ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा किया गया था, जिसे आगे चलकर 1996 में तमिलनाडु सरकार ने आधिकारिक तौर पर मद्रास से चेन्नई का नाम बदल दिया। हालांकि इससे पहले चेन्नई पर पल्लवों, पुर्तगालियों और ब्रिटिशर्स का राज रह चुका है। वहीं यदि आप चेन्नई घूमने का विचार बनाते हैं तो आप यहाँ इलियट बीच, कपालेश्वर मंदिर, वल्लुवर कोट्टम, ब्रीजी बीच, चेन्नई संग्रहालय और यहाँ के शानदार मरीना बीच की सैर कर सकते हैं। जी तो गाइस, ये था चेन्नई सिटी, जो कैपिटल ऑफ तमिलनाडु का। यस, काफी अच्छा था ये। बिल्कुल। तो जो रोड का है ना, जो रोड
तो मैं कहता हूँ भाई बहुत काम हुआ है, मेहनत की हुई है रोड्स पे। रोड का तो भाई कमाल है। रोड जहाँ जो भी सिटी देखे ना उनमें आप रोड से बिल्कुल कमाल है। और देखिए वो एयरपोर्ट भी है, बीचेस भी हैं, ऑफ बीच कोर्स भी सब है, कुछ है। एयरपोर्ट है, उसके बाद आप लगा लो साहब काफी कुछ है उधर। ये नहीं कि भाई एक दो चीजें ही हैं। तो गाइस हमें कौन चेन्नई से देख रहा है वो जरा कमेंट भी कीजिएगा और बिल्कुल। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, रखिएगा बहुत सारा ख्याल।